कार मारुति सुजुकी वैगनार के सीरीज है। इसका ईसीएम है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल। और इसमें कस्टमर का कंप्लेंट है कि गाड़ी का जैसे भी इग्निशन स्विच ऑन करते हैं तो उसके अंदर गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है, और साथ में उसका सिक्योरिटी लाइट है, जिसको इमोबिलाइजर लाइट भी बोलते हैं, एंटी थेफ्ट सिस्टम लाइट भी बोलते हैं, वो ब्लिंकिंग कर रही है, फ्लशिंग कर रही है। तो इस केस में गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। तो मैंने उसका इमोबिलाइजर एंटीना की वायरिंग, फ्यूज प्रॉपर चेक किया, और लास्ट में मुझे ईसीएम के अंदर डाउट लगा। तो ईसीएम को एक बार अपन चेक करते हैं और आपको दिखाता हूँ मैं। तो ईसीएम के अंदर मुझे प्रॉब्लम मिला है, आपको मैं दिखाता हूँ कि इसका यहाँ पे जल गया है, रेगुलेटर आईसी जल गया है।